ओह नो, ये देखो ये क्या है? अरे वाह, ये देखो डायनासोर में और क्या कहते हैं बाइक में टक्कर हो पड़ी। चलो हम इनकी हेल्प करते हैं, इसको हटाते हैं बाइक को। वाह, तुम इधर को जाओ। वाह, ये देखो भाई। चलो बाइक को हम इधर को ले जाते हैं। वाह, वेरी नाइस। चलो ये देखो डायनासोर। वाह, और ये क्या? ओह, चलो इसे फेंक देते हैं। ओह ये देखो, चलो इसको चलाते हैं हम। वाह, ये देखो गाइस। चलो ये, अरे वाह वेरी नाइस। चलो तुम इधर को जाओ। वाह, कितना शानदार चल रहा है। वेरी नाइस, ये देखो सुपर। ओ ये क्या है? ये देखो गाइस, ये क्या है? अरे वाह पैरट। देखो वाह, ये डम एक ट्रक पे दबा रखा है इसने। वाह, चलो इसको हटाते हैं। इधर को जाओ तुम पैरट। ओ चलो ये देखो ट्रक को सीधा करते हैं। वाह, ये देखो ग्रीन कलर कितना साथ है। इसके अंदर एक पिंजरा भी। वाह वेरी नाइस। चलो तुम इधर को जाओ। ओ ये क्या है? वाह एलिफेंट और काओ। वो वेरी नाइस। चलो इनको चलाते हैं। ये देखो वाह काओ, इतनी शानदार है ये। चलो इसको चलाते हैं। अरे रुको मत तुम, चलो इधर को जाओ। वेरी नाइस। अरे ये चल नहीं पा रही। चलो अब इसको एलिफेंट को उठाते हैं हम। वाह, ये देखो भाई, ये देखो कितना शानदार है। वाह, चलो इसको ऑन करते हैं इसको। अरे वाह, ये देखो इसके अंदर लाइटें भी जली है, कितनी तेज भाग रहा है। वेरी नाइस। चलो तुम इधर को जाओ। ओह ये क्या दिखाई दे रहा है इसके अंदर? देखिए मिट्टी में कुछ है पीला पीला। चलो हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। ओह ये देखो क्या है, ग्रीन कलर का और पीला। अरे वाह, ये क्या? अरे वाह टेम्पो। वाह वेरी नाइस। सो इतना शानदार। चलो इसको चलाते हैं। वाह, ओह पटरी। अरे वाह, ये देखो। ओह देखिए पटरी पे एकदम पर भी लोटा पड़ा है। वाह, ओह नो। चलो इसको हम इधर को रखते हैं। वाह वेरी नाइस। ओह ये क्या? एक गुंडा बैठे पड्डे पे। चलो इसको हटाते हैं फिर। ये देखो ये बोल रहा है। चलो इसको यहाँ पर रखते हैं। और ये क्या? चलो ट्रेन को चलाते हैं। अरे वाह सुपर। अरे चलो हम इसको डंपर को सीधा करते हैं। ये देखो इसके अंदर लोड है, पर वो इसको बंद करते हैं ट्रेन को। चलो इसको सीधा करते हैं। ये देखो इसके अंदर कितने सारे स्टिक भरे हुए हैं। चलो हम इसको यहाँ पर रखते हैं और ये स्टिक को भर लेते हैं सब। ये एक एक करके भर दिए हमने। देखो वाह वेरी नाइस, कितने शानदार स्टिक है ये, कलरफुल। वाह, चलो इसको इधर को ले जाते हैं। वाह तुम इधर को जाओ। वेरी नाइस। तो ये कितना बड़ा डक्ट है। चलो इसको हम ट्रेन को चालू कर देते हैं। तो ये देखो कितनी शानदार ट्रेन चल रही है। ये कितना बड़ा ट्रैक्टर है। चलो इसको हटाते हैं हम यहाँ से। देखो कितना शानदार है इसका लुक, सुपर है। इसको हटाते हैं इधर को। चलो तुम इधर को जाओ। वाह, और ये क्या है? मिट्टी में कुछ है। चलो इसको निकाल लेते हैं बाहर। ये क्या धोल पड़ा है? वाह, ओह ये तो जंगली जानवर है। चलो इसको हम जंगल में छोड़ देते हैं और देखते हैं। और देखो वही ये सब की हम हेल्प करते हैं, बाहर निकाल लेते हैं। ये देखो एक करके ये क्या? अरे वाह, ये देखो चूहे जैसा है। चलो इसको भी हम यहाँ पर रख देते हैं। और ये क्या है? ब्लू कलर का। वाह बड़ा खतरनाक है तो। ओह ये देखो, अरे वाह ग्रीन कलर का ये तो। ये देखिए इसके ऊपर कांटे हैं। चलो इसको भी हम इधर को छोड़ देते जंगल में। वेरी नाइस सुपर। ओह ये क्या बड़ा है? ये बेबी डॉल कैसे पड़े हैं? चलो इनकी हेल्प करते हैं। ओह नो, इसका कैप गिर गया। ओह नो, बेबी की कुर्सी पे तो मंकी बैठा है। चलो इसको हटाते हैं हम यहाँ से। चलो इसको उतार देते हैं। वेरी नाइस। चलो तुम इधर को जाओ और बेबी को बैठाते हैं हम ऊपर को, कुर्सी पे बैठाते हैं। वाह तुम यहाँ पर बैठ जाओ। वाह चलो ये बैठा दिया हमने। और ये कैप है इसका। चलो इसको हम उड़ा देते हैं। ये देखो वाह कितनी शानदार लग रही है बेबी, सुपर। ओह ये क्या है? देखो वाह, दो दो हेलीकॉप्टर ग्रीन कलर के। वेरी नाइस, कितने शानदार है। चलो हम इनको एक एक करके उड़ाते हैं, देखते हैं। वाह ये चलो इसकी चाबी भरते हैं हम। पीछे से देखते हैं ये उड़ता नहीं उड़ता।
ये अरे वाह, ये देखो ये तोड़ रहा है, वाह वेरी नाइस। चलो इसको हम ट्रेन के बीच में रखते हैं। अब दूसरे बार वो लगाते हैं। ये देखो वाह, ये देखो ग्रीन कलर का कितना शानदार है ये, वेरी नाइस। ये खराब है लगता है, चलो इसको हम यहीं से रख देते हैं। और ये क्या पड़ा है, अरे वाह हॉर्स, घोड़ा। चलो इसकी हम हेल्प करते हैं, ये उल्टा पड़े। चलो तुम सीधे हो जाओ, वेरी नाइस सुपर। चलो इसको ऑन करते हैं, देखते हैं चलता है क्या। ये बटन है, अरे वाह, अरे ये तो चल रहा है मट्टी में भी, वाह वेरी नाइस। अरे नहीं नहीं, तुम इधर को मत जाओ, इधर को जाओ सीधे, सुपर।